अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं जी। मेरे पास ये इलेक्ट्रिक हीटर आया है सर, जो आप दोस्तों को चेक करवाना चाह रहा हूँ कि ये जिसमें फॉल्ट है कि इसको हम ये ऑन किया, ठीक है, और इसको हमने ये कमांड दी, ये देखें ये रीस्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और इसको हमने जी दोबारा फिर चेक करना है। आपको मैं दोबारा फिर चेक करवाता हूँ। इसको ऑन किया और इसको हम टाइमर लगा लेते हैं जी, टाइमर लगा लेते हैं जी, फीड करके 500 पे 700, ये दोबारा फिर ये रीस्टार्ट हो जाता है। ये फॉल्ट है इसमें और इसको हमने ओपन किया हुआ है, तो इसको आज रिपेयर करेंगे। तो इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि ये कैसे रिपेयर होता है। तो इसको ऑफ करते हैं और इसका हमने जी पेच जो है मुकम्मल ओपन किए हुए हैं, और ये वाला इसका सर्किट है टच वाला, और ये इसका दूसरा सिस्टम है। ये देखिए जो इलेक्ट्रिक काम करता है ना, ये इसका आ गया हीटर और ये इसकी सर्किट आ गई। ठीक हो गया जी। तो इस सर्किट को हम ओपन करते हैं और चेक करते हैं कि इसमें क्या चीज़ ख़राब है और क्या नहीं ख़राब, जो काम कर रही है, और फिर ये रीस्टार्ट हो जाता है। किस वजह से होता है वो चेक करते हैं। सर्किट के पेज हम जो ओपन कर लेते हैं, ये वाले, ये आ गया एक पेज और ये दूसरा पेज आ गया इसका। ठीक हो गया जी। और इसको जी हम कर लेते हैं उल्टा। पहले भी किसी ने इसको जो है ना चेक किया है, लेकिन ये रिपेयर नहीं हुआ उनसे। तो इसकी मैं आज वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि कोई भी दोस्त अहबाब इसको अगर रिपेयर करना चाहे तो ये रिपेयर बआसानी तरीके से ये कर सकेगा। तो इसलिए मैं इसको जी आज रिपेयर करूँगा, इंशाल्लाह तो हो जाएगा। इसके बोर्ड को ये देख रहे हैं कि ये आ गया एक, तो इसका इशू ये आ रहा है, इसमें पानी वगैरह गया है, और इसकी ये ऐसी लगी हुई है 78.5, इसको चेक करेंगे, ठीक है। और ये कमांड जो कैपेसिटर लगा हुआ है छोटा, ये वाला, ये चेक करते हैं। इसको वोल्टेज टेस्टते हैं किधर प्रॉब्लम आता है, चेक कर लेते हैं इसको दोबारा फिर। इसको हम लगाएंगे अब सीरीज में। दोबारा फिर इसको चेक कर लेते हैं जी। दोबारा फिर ये रीस्टार्ट। इसके वोल्ट चेक करते हैं जी, किस जगह पे कितने कितने आते हैं। ये लगा हुआ है इसका कैपेसिटर, इसको जी 350 वोल्टेज ये निकाल रहा है, ठीक है, ठीक है। और इस मीटर को कर लेते हैं जी 50 पे। ये लगा हुआ 78.5 इसका। जो है ना इसका चेक कर लेते हैं कि आया कि ये वाला जो है ना ये सिग्नल ले रहा है, ये देखें ना, जैसे इसको चेक करेंगे ये सिग्नल देगा। तो इसको जी ये ऑन हो गया।
ये वाला जो है ना 78.5 इसका ये वाला ख़राब है, तो इसको हम नया लगाते हैं। ये काम नहीं कर रहा, ये जैसे ही इसको कमांड देते हैं ये वोल्टेज ड्रॉप कर देता है। तो इसको जो है ना हम चेंज करते हैं। आपको मैं चेक करवाता हूँ इसका 78.5 78L05 आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखिए 78L05 ये हम नया लगाते हैं। और ये वाला कैपेसिटर हैं ये भी चेंज करते हैं। भाईजान हमने जी इसको लगा दिया है 78.5 नया लगा दिया है, क्योंकि ये वाला ख़राब इसका काम कर रहा था। ये हमने बड़ा लगा दिया है, ठीक है। और इसको जी हमने मुकम्मल पेच भी लगा दिए हैं। तो इसको चेक करवाते हैं आपको कि ये अब रीस्टार्ट तो नहीं हो रहा। पहले ये रीस्टार्ट हो रहा था। इसके कवर को ऊपर लगाते हैं और आपको मैं चेक करवाता हूँ इसे लगा कर कि रीस्टार्ट होता है अब या नहीं होता। तार की इसमें ये तार लगी जी, ठीक है। और ये ऑन हो गया और ये 500 पे किया। ये मैं बढ़ा भी रहा हूँ और ये टेम्परेचर भी इसका ठीक हो गया। 700 तक मैंने कर दिया इसको। ये देखें जी हो गया जी। और इसको जी ये 1200 पे कर दिया मैंने, ठीक है जी। 2200 तक गया। ये देखिए आपको नज़र आ रहा होगा कि बिल्कुल ये टेम्परेचर ओके हो गया जी। लाल हो रहा है ये और टेम्परेचर इसका मैं अब कम कर रहा हूँ। बिल्कुल ओके हो गया जी हमारा ये इसका एक 78.5 ख़राब था जो ये काम नहीं कर रहा था, रीस्टार्ट हो रहा था। इसको ओके कर दिया।